आप सोच रहे होंगे ये आवाज़ काहे की है। तो एक बीमारी है खर्राटे लेना। हर तीसरा चौथा आदमी इस बीमारी से ग्रसित है। सोते समय ऐसे खर्राटे लेता है जिसकी हद नहीं। वो भी नहीं सो पाता है और पड़ोसी को भी नहीं सोने देता है और सबकी नींद खराब करता है। और इसका इलाज कहीं है नहीं। ठीक है, तो इसकी एक रामबाण आयुर्वेदिक देसी दवाई बता रहा हूँ मैं। एक तो आपको पिलो तकिया लगाना बंद कर देना। तकिया लगा के जो सोते हो तकिया लगाना बंद करो। ठीक है, और दूसरा आपको क्या करना है कि मेडिकल पे जाके ना एक अमृत धारा आती है, अमृत धारा की शीशी लेके आनी। इतनी छोटी सी बड़ी शीशी रहती है अमृत धारा। अमृत धारा ला के दोनों पाँव के पंजों में आपको 10-10 मिनट दोनों पंजों में मालिश करनी है और फिर दोनों हाथों में मालिश करनी है। ठीक है, पंजों सोते समय करना है। पंजों में मालिश करके दोनों पाँव में मोजे पहन के और फिर सोना है। आप देखेंगे कुछ ही दिन के लगातार इस प्रकार के प्रयोग करने के बाद चमत्कारिक रूप से आप खर्राटे लेना बंद कर देंगे और आपको आराम आ जाएगा। आप भी चैन से सो पाएंगे और पड़ोसी भी आराम से सोएगा। इसका उपयोग करें और लाभ लें और दूसरों को भी शेयर करें और मुझे फॉलो करें। जय श्री राम।